हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं केबल ट्रे की रिव्यू सर। 20 घंटे की हमारे पास केबल ट्रे है, 10 घंटे के बनाने वाले हैं फिर बनाएंगे तो मार्किंग करके आपको दिखाता हूँ किस तरह बनाया जाता है और कटिंग किया जाता है। ठीक है, सबसे पहले हमें यहाँ पे 10 सेंटी पे निशान लगा लेना है। और हमारे पास स्केल नहीं है तो फिलहाल लेवल से काम चलाना पड़ेगा। इस तरह आपको निशान लगा लेना है। उसके बाद जो है ये देख सकते हैं 20 सेंटी का है ना हमारे पास ट्रे। ये देख सकते हैं निशान लगा लेते हैं 5 सेंटी पे, फिर 5 पे उधर लगा लें तो बीच में बचा 10। ठीक है, उसके बाद जो है क्रॉसिंग निशान लगा लेते हैं। आप अपने अंदाज से लगा सकते हैं। इस तरह दोनों तरफ लगा लेना है निशान। ये देख सकते हैं इस तरह आपको बना लेना है। ये बीच में 10 सेंटी है, इधर 5 सेंटी, इधर 5 हम बना रहे हैं। ये 5 सेंटी, ये 10 सेंटी का रेड्यूसर बना रहे हैं। इधर हमारा पास है 20 सेंटी का और ये है 10 सेंटी। देख सकते हैं ये जो आगे जॉइंट करना होता है उसके लिए है। इसको हमको काट के निकाल लेना है और इसे काटना है और इसे ये देख सकते हैं आगे जो है 10 सेंटी का हम काट लिए और इस तरफ भी काट लिए जो 5-5 सेंटी का निशान लगाए थे। अब जो है इसे काटना पड़ेगा। ये देख रहे जो इस तरह कटिंग कर लेना है। ये देख सकते हैं आगे जो है 10 सेंटी का हम काट लिए और इस तरफ भी काट लिए जो 5-5 सेंटी का निशान लगाए थे। अब जो है इसे काटना पड़ेगा। ये देख रहे जो इस तरह जो है दोनों तरफ काट लेना है। जैसे ये 10 सेंटी का निशान लगा हुआ है, यहाँ से आपको काट लेना है ये कॉलर। ये देख सकते हैं हमारा कट चुका है। ये 1.5 सेंटी का काट लिए हैं ताकि जो है ये बाइंड करने में अच्छा रहे, अच्छा बने। चलिए हम आपको बाइंड वूंड करके दिखाते हैं किस तरह होता है। ये देख सकते हैं टक लगा लिए हैं यहाँ पे ताकि बाइंड अच्छा हमारा बने। दोनों तरफ टक लगा लिए। अब इसे जो हथौड़ी के साथ जो है सही कर लेते हैं, ठोक लेते हैं थोड़ा। तो ये देख सकते हैं हमारा रिड्यूसर तैयार हो गया है। ठीक है, और दोनों तरफ से सही से ठोक लेना है। उसके बाद इसको जो है थोड़ा सा सीधा कर लेना है। अब आपको मैं नाप के दिखाता हूँ 10 सेंटी का बना कि नहीं बना। और देख सकते हैं मैं आपको नाप के दिखाता हूँ। ये देखिए 10 सेंटी का जो है रिड्यूसर बन चुका है। ये देखिए जूम करके दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं दोस्तों हमारा फाइनली बन चुका है रिड्यूसर। ये देख सकते हैं 100 का बन चुका है। और इस तरफ पेच लगा लेना आपको और पलट के मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए 4 पेच आपको लगा लेना है। ये फाइनली मैं आपको नाप के दिखाता हूँ 10 सेंटी का बना कि नहीं। ठीक है, ये देख सकते हैं।
करता हूँ कि हमारा वीडियो अच्छा लगा हो आपको। अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।